हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है सुहेल और आज हम बात करेंगे माइक्रोमैक्स कैनवास इन्फिनिटी के बारे में। ये फ़ोन थोड़े दिनों पहले लॉन्च हुआ था और आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। तो देखते हैं कैसे किस तरह से माइक्रोमैक्स ने सैमसंग की कॉपी की है। आज हम यही जानेंगे। तो इसकी डिस्प्ले काफ़ी अच्छी लग रही है फ़ोटो के ऊपर से। तो खोलते हैं बॉक्स, देखते हैं क्या है बॉक्स के अंदर। यह फ़ोन अच्छी पैकिंग लग रही है। माइक्रोमैक्स से कभी अच्छी पैकिंग मैंने देखी नहीं है। इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी लग रही है अगर देखें तो हम, और डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छी है। यस, आई लाइक इट। आई होप इसमें बैटरी नहीं है शायद, मेरे अंदाज़े से। और आपको बता दूँ कि मैं ये रिकॉर्डिंग बाद में कर रहा हूँ, तो उस वक्त काफ़ी नॉइज़ था। आपको यहाँ पर बैटरी दी गई है। ये बैटरी मेरे हिसाब से 2900 mAh की, करीब करीब 2900 mAh की आपको ये बैटरी दी गई है, जो एक अच्छी बात है। और यस, साथ में आपको एक प्रोटेक्टर दिया गया है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। एक स्क्रीन गार्ड भी दिया गया है। ये टेम्पर्ड ग्लास नहीं है, सिंपल सा एक स्क्रीन प्रोटेक्टर है जो आप यूज़ कर सकते हैं, आपके हिसाब के ऊपर है। और आपको इस बॉक्स के अंदर एक हेडफोन दिया गया है, जो एक अच्छी बात है। आपको रेडमी वगैरह कोई हेडफोन्स नहीं देते हैं, माइक्रोमैक्स ने दिया है, तो एक अच्छी बात है। यूएसबी केबल। और अगर चार्जर की बात करें तो यस, एक चार्जर थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग लगा मुझे, क्योंकि 1.5 एम्पियर का चार्जर आपको दिया गया है। मेरे हिसाब से ये फ़ोन को चार्ज करीब 3 घंटे में करेगा, थोड़ा सा लेट रहेगा। अगर सिम कार्ड की बात करें तो आपको हाइब्रिड स्लॉट नहीं दिया गया है, जो एक अच्छी बात है। इसको मैंने बूट किया और आप देखेंगे तो मैं नोटिस कर रहा हूँ कि इसमें आपको काफ़ी सारे ब्लोटवेयर्स दिए गए हैं, जो मुझे अच्छे नहीं लगे। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको इस वीडियो रिलेटेड कोई सवाल हो तो आप नीचे कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। आपके सारे सवालों का जवाब मैं जल्द से जल्द देने की कोशिश करूँगा। दैट्स इट फॉर टुडे। थैंक यू सो मच।